महक्कीन ने कुत्तों को LSD और इंसान दिए और कुछ जादुई हुआ। कुछ ऐसा हुआ जैसे आपका कुत्ता आपको इस तरह से पकड़ता है जो कोई और नहीं करता है। ये जुज़वी तौर पर एक आसाबी फंक्शन की वजह से है जो समाजी राब्ते की बुनियाद रखता है, जिसे इंटर ब्रेन एक्टिविटी किपलिंग कहा जाता है। खुलासा यह है कि यह रुझान दोस्ती के एक टेलीपैथिक रास्ते की तरह है, जहां दो अफराद के दरमियान बैक वक्त दिमागी सरगर्मी उन्हें समाजी मशगूलियत के लिए अहम बनाती है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि तमाम वीडियो मिल सके। शुक्रिया।